ਦਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਸੱਜੇ ਤੇ ਖੱਬੇ ਵੀ ਨੂਰ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੌਣ ਜਿਹੜੇ ਯੌਮ ਯੁਖਜ਼ਿਲਲਾਹੁ ਨਬੀਆ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਮਾਹੂ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨਬੀ ਤੇ ਈਮਾਨ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਵੱਲ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿ ਗਏ ਨਬੀ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦੇ ਅੱਲਾ ਰਸਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਲਕਿ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਤਾਜ ਪਵਾਉਣੇ ਨੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੁਤਲਕ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਮਾਹੂ, ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ, ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਤੌਰਾਤ 'ਚ ਤੇ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇੰਜੀਲ 'ਚ। ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦਾ, ਤੌਰਾਤ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇੰਜੀਲ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦੀ। ਮਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਜਮਾਤ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਅਸਮਾਨੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਤਨੀਆਂ ਉੱਤੋਂ ਉਤਰੀਆਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਦੀ ਅਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਸਾਹਬਾ ਕਰਾਮ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੱਸੀਆਂ। ਕਿ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ? ਪਹਿਲੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਅਸ਼ਿਦਾ ਸਖਤੀ, ਔਲਾਦ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿਤਨੀ ਮੂਮਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਫਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਖਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨਾਲ ਮਹਿਵੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਏ, ਉਹਦੇ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਆਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੂੰ, ਇਹ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਜੀ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇੰਨ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਪਿਓ ਸਮਝ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ, ਜੋ ਬਾਪ ਦੀ ਗਰਦਨ 'ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾਉਣਾ ਸਾਡੇ ਦੀਨ 'ਚ ਜਾਇਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇਰੀ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਤਤੱਲੂ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਚ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਜੇ ਕਦੇ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਨਾ ਬਚਣ ਦੇਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਇਹ ਆਦਤ ਹੈ, ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਧੇ ਹੁੰਦੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਦੀਨ ਵੇਧੇ ਹੁੰਦੇ। ਤੂੰ ਆਉਂਦੋ ਤਾਂ ਵੱਧ ਨਾ ਬਚ ਸਕਦੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਏ ਮੇਰੇ ਯਾਰਾ, ਬੁੱਢੜੇ ਪਿਓ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਜੋ ਤੂੰ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ ਹੈ, ਕੁਝ ਰਹਿਮ ਦਿਲੀ ਦਾ ਮੁਆਇਨਾ ਕਰਿਆ, ਮੁਆਮਲਾ ਕਰਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਯਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ, ਮੁਆਮਲਾ ਮੇਰਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਜਦਣ ਗੱਲ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਵਤ ਦੀਨ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਅਸ਼ਿੱਦਾ ਵਲਲ ਕੁਫਾਰ ਰੁਹਮਾਓ ਬੈਨਹੁਮ, ਵਤ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਖਤੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ, ਨਰਮੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੋਲੋ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਅਫਸੁਰਦਾ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਆਇਆ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਡਿੱਠਾ ਜੋ ਅੱਜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਬੜਾ ਗਮਗੀਨ ਹੈ, ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਇੰਨਾ ਅੰਮਾ ਕਜ਼ਾਲਾ ਕਦਮਾ ਥਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਪਿਓ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਹੈ ਤੇ ਚਾਚਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਗੁਮਰਾਹ ਹੋ ਕੇ ਮੋਇਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਕੀ ਮੁਆਮਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜੋ ਚਾਚਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਓ ਮੇਰਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਕਰੀ ਨੇ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਿਦਾਇਤ ਤੇ ਈਮਾਨ ਵਾਲਾ ਪੌਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ। ਈਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸ, ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਈਮਾਨ ਦਾ ਬੂਟਾ ਨਾ ਲਾ ਸਕੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਈਮਾਨ ਦਾ ਬੂਟਾ ਨਾ ਲਾ ਸਕੇ, ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਜਿਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬੋਲੋ, ਆਜਿਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਫੀਰਾਂ ਦਾ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਲਾਮ ਫਿਰਸ 'ਤੇ 90 ਲੱਖ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਲਾ ਹੌਲਾ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਤਸੀਰ ਅੱਲਾ ਨਵੀਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਦੋਂ ਲੱਭ ਗਿਆ। ਅਸ਼ਿਦਾ ਵਲਲ ਕੁਫਾਰ
मुहम्मदुर रसूल अल्लाह दा सहाबी मदीने दी सरहद उत्ते खलोता है ते हाथ दे अंदर तलवार लई खलोता है। प्यो दा नाम भी अब्दुल्ला है ते पुत्र दा नाम भी अब्दुल्ला है। आधा अब्बा जी जे मदीने दी सरहद च कदम रखिया ता मेरी तलवार तेरी गर्दन नू जनाब तेरे तन नालों जुदा कर दे सी। ए उबई इब्ने सलूल है मदीने दा सरदार है दिल दे अंदर निफाक है ज़बान ते इस्लाम है ते अब्दुल्ला नामी मुहम्मद रसूल्ला दा मुखलिस सज्जन है दिल दे विच वी ईमान है ते ज़बान दे उत्ते वी ईमान है। बार बार प्यो नू धमकी खला लैंदा है प्यो आदा हया कर तू मेरा पुत्र है मैं तेरा बाबा वड़े औखी मेहनत नाल तैनू पालिया है। ओदा गल अपनी जगह ते मगर तू मुहम्मद रसूल्ला दी गुस्ताखी कीती है इस वास्ते बाप दे रिश्ते मोमिन पिछे वेखे पहले मुहम्मद दी निस्बत नू वेखे इस वास्ते जे तू इरादा भी कीता तद मैं तैनू कतल कर देना है। नबी पाक तक इतला पहुंची है जो फलाने सरदार नू अब्दुल्ला कतल करना चाहता है अल्लाह दे नबी पाक ने रुखसत दे दीती है। पुत्र दी तलवार उदण थले हुई है जदन मुहम्मद दी जबान दी हरकत हुई है। अल्लाह दा कुरान वाकई ठीक है शिद्दा वलल कुफार रहमाओ बैनहुम ए बाप दे मां दे भैण दे रिश्तेदार दे तल्लुकात पिछे वे देंदे न पहले ईमान दे तल्लुकात वे देंदे न ते इन्हां दे दिलां दे विच ईमान पिछे लिखी जाए इन्हां दा ईमानदार होना मैं कायनात बनण तू ही पहले लोहे महफूज च लिख दिता ये मोमिन अज बनता वादा है ते जिन्हां दा मोमिन होना पहले लिखिया पिया है उन्हां दा ईमान मनना बमसी के नहीं बोलो अशिद्दाओ मगर काफिर नूं नहीं भांदे क्योंकि इन्हां दी आखे च काफिर नहीं भांदा ते काफिर दी आखे च अशिद्दाओ अलल कुफार बहुत सख्त एडी सख्ती तुसां दुनिया च न डिठी हो सी जितनी सहाबा काफरां नाल सख्ती करें अशिद्दाओ अलल कुफार काफरां नाल वड़े सख्त ते आपस दे अंदर खंड खीरे आपस दे अंदर इन मोहब्बत ने जो इन सके फिरावां दी मोहब्बत नहीं होंदी जिवें मुहम्मद रसूलुल्लाह दी जमात दी आपस च मोहब्बत है। एक बंदे दियां दो बीवियां मदीने दा रहिशी है मक्के चों हिजरत करन वाले जड़े वेले उत्थे पहुंचे उस अपनी बीवी एक नू तलाक च दित्ती है इन करे ने आए मैं एक बीवी रख लैना इनू मैं च तलाक देना इद्दत गुजारण तो बाद तेरे हक दे अंदर पहुंच हुई सी। अल्लाह दा कुरान वो नक्शा खींचेंदा है इन सके फिरावां दी मोहब्बत नहीं होंदी जिवें अमीर मुआविया ते अली हैदर करार दी मोहब्बत है इन सके फिरावां दी मोहब्बत नहीं होंदी जिवें उस्मान ते हसन दी मोहब्बत है इन सके फिरावां दी मोहब्बत नहीं होंदी जिवें अली हैदर करार ते उमर फारूक दी मोहब्बत है इन सके भैणा फिरावां दी मोहब्बत नहीं होंदी जिवें अबू बकर सिद्दीक ते हजरत हुसैन दी आपस च मोहब्बत है। हुण मैं पूरी कायनात दियां किताबां एक पलड़ च रखा ते पूरी कायनात दे मौलवियां दी लिखी होईयां याददाश्तां एक पासे लिखा तारीख भी एक पलड़े च किताबां सारियां एक पलड़ च मुल्ला दी किताब एक पलड़े च मौलवी दी किताब एक पलड़े च जाकर दी किताब एक पलड़े च अल्लामा दी किताब एक पलड़े च ते दूए पासे मैं रखा अल्लाह दा कुरान ते कहे मौलवी कोलू वजन ना करावां कहे जट बंदे कोलू वजन करावां ओदा सारियां किताबां रल वंजणी ना दी शान ते कदर ते मंजिलत मिल वंजे कुरान दे इक नुक्ते दी शान दा भी मुकाबला नहीं कर सकदा। अल्लाह दा कुरान आखे इन तू आपस च फिरा मोहब्बत नहीं करेंदे जिवें मुहम्मद रसूल अल्लाह दे यार मोहब्बत करे से तू किताबां दी मने से या उम्मुल किताब दी मने से बोलो तू सके दी मने सो किताबां लिखण वाले सिर ते कुरान रख के आखण नहीं जी लड़े ने ते तू कुरान च आखे जो नहीं लड़े तो मुड़ तू कहिंदी मने से बोलो कुरान दी मननी पमसी ना ए जमात है सुभान अल्लाह रहमाओ बैनहुम
يبتغون فضلا من الله ورضوانا اللہ کریم فرماندا انہاں دی حالت جو کہلے سجدے اج کھلوتے ن کہلے رکوع اج کھلوتے ن کہلے بدنی عبادت کہلے مالی عبادت کہلے رکوع لمبے کہلے سجدے لمبے کہلے قیام لمبے کہلے تسبیح لمبی کہلے جہاد دے دل لمبے کہلے تہجد دی نماز لمبی کہلے خیرات تے صدقے لمبے کہلے عشر تے قربانیاں لمبے اے لمبیاں لمبیاں قطاراں عبادت دیاں بناون والے ہیں تراہم رکن سجد یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا تے میرا محمد تو انہاں نو اتو اینا اے تے میں وچو اینا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا مینو اللہ دی قسم اے میرا محمد رسول اللہ اے نمازا تینو ہی راضی کرن واسطے نہیں پڑھ دے بلکہ میں کلے اللہ نو راضی کرن واسطے پڑھ دے اے مال لمن نہیں آئے اے مال دیوڑا ہے صرف مال ہی نہیں دیوڑا ہے مال بھی دیوڑا ہے تے جان بھی دیوڑا ہے تے جدن اے سب کچھ تے اپنا حب و کچھ میرے راہ تے قربان کر دیوڑ تے وات میں ہی راضی نہ ہوں وات وات انہوں رب تا نہیں آدے رضی اللہ عنہم میرا محمد رسول اللہ میں ایک دو دا نال وات مت کوئی آکھے جو فلانے نال راضی آئی تے دوے نال کوئی نہ آئی میں تیری زبان چو قرآن چے لکھا کے پڑھیں دا پیا رضی اللہ عنہم جڑے جڑے ایمان دی حالت تیرا چہرہ وے دے گئن میں انہاں دے نال راضی تے ہو میرے نال راضی اگو کیا دے ہوندے ہو ہن کے کرے سی بے نمازی جدن رب ہو گیا راضی مڑ بے نمازی کے کر سکتا کچھ ہی ترا ہم رکان سجدائیں یبتغونا فضلا من اللہ ورضوانا سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل اجڑے ویلے دوروں دے پیو دے ابو بکر صدیق آندا پیو اے فاروق اعظم آندا پیو اے علی حیدر قرار آندا پیو اے حضرت عثمان آندا پیو اے امیر معاویہ آندا پیو اے ابو سفیان آندا پیو اے طلحہ زبیر آندا پیو اے حسن حسین آندے پیون اللہ کریم فرماندا ہے دور آندے پیون تے پتہ لگ ویندا ویکھن والیاں نو تراہم سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود کہ یار وڈا کوئی نمازی آندا پیا نماز انہاں دیاں نہ ویکھیو نے انہاں دے چہرے ویکھ لویں تے پتہ لگ ویندا نمازی آندے پین انہاں دے چہرے ویکھ لویں تے پتہ لگ ویندا جو متقی آندے پین اے گل چہرے چہرے دی ہوندی اے کہندا چہرہ ویکھی وے تے معلوم آندا ملنگ آندا پیا کہندا چہرہ ویکھی وے تے معلوم ہوندا بھنگی آندا پیا کہندا چہرہ ویکھی وے تے معلوم ہوندا کہ زانیاں ماں دا پتر آندا پیا کہندا چہرہ ویکھی وے تے معلوم ہوندا کوئی نشئی تے کوئی ملنگ تے کوئی لفنگ آندا پیا کہندا چہرہ ویکھی وے تے پتہ لگ ویندا جو اس کدے نماز نہیں پڑھی کہندا چہرہ ویکھی وے تے معلوم ہوندا دے اندر کوڑ دا مرض اے اندروں بالکل کالا شاہ ہو گیا حسد تے بغض دی وجہ تو مگر جڑی تیری جماعت اے میرا محمد رسول اللہ سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود ویکھن والا عدالت نال جے کرے تے منصفانہ انداز وچ فیصلہ تے انج معلوم ہوندا اے جو اللہ دی طرف فرشتیاں دے کردار والی جماعت اے تے محمد رسول اللہ دی جماعت اے دورو نظر آندے نمازی بندے پتہ نہیں لگ ویندا بھئی کوئی شرابی اے پتہ لگ ویندا جو بے نمازی اے تہاڈے متھے تے لکھیو دا میرے تے لکھیو بھئی کہہ کہہ پڑھیے تے کہہ کہہ مگر شرط ویکھن والا پڑھن والا ہوے اے نو جو انے نو ویکھے تے کشا نظر آونی اے تہاڈے متھیاں تے لکھے ہویا اے میں ہن دسیندا نہیں بھئی کیڑے کیڑے بل الانسان علی نفسہ بصیرہ
ਵਲੋ ਅਲਕਾ ਮਾਜ਼ੀਰਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਨੂੰ ਇਹ ਜੋ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਦੇਣ ਅਤੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਦੇਣ ਜਿਸ ਜ਼ੁਹਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਸ ਰੱਬ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਸ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁਕਿਆ ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਨਿਸੂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜਾਂ ਫਜਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਸ ਕਹਿਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁਕਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਝੁਕਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਾਲ ਵੱਡੀ ਯਾਰ ਮਗਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੁਨ ਫਿਲ ਅਰਦ ਖਲੀਫਾ ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੱਠ ਜਨਾਬ ਮਿੱਟੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਪਾਣੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹਰਾਰਤ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਨਾਬ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮੁਰੱਕਬ ਹਵਾ ਦੀ ਤੇਜ਼ ਚਲਾਵਣ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮੈਂ ਇਨਸਾਨ ਬਸ਼ਰ ਬਣਾਵਣ ਵਾਲਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਖਾਈਆਂ ਤਾਂ ਜੈਲੂ ਮਈ ਉਸਦੂ ਫੀ ਹਾਂ ਵਈ ਅਸਵੀ ਕੁੱਦੀ ਮਾਂ ਅੱਲਾ ਸਾਈਆਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਚਾ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜੋ ਅਸਾਂ ਆਖੀਏ ਤਵੀਂ ਤੋਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਜੇ ਨਾ ਆਖੀਏ ਤਵੀਂ ਤੋਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਇਹ ਇਤਰਾਦ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕਰੇਂਦੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਜਿਨ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਬਣੇ ਹੋਣ ਏਡੇ ਫਸਾਦੀ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਭਲਾ ਕਿਹੜਾ ਫਸਾਦ ਕਰੇ ਸਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡਾ ਇਤਰਾਦ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੈਂ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਜੋ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਕਿਤਨਾ ਇਲਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਬਣ ਗਏ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਇਆ ਸਜਦਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਕਮਾਲ ਨੂੰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਮਿੱਟੀ ਅਤੇ ਅੱਗ ਅਤੇ ਹਵਾ ਦੀ ਆਪਸ 'ਚ ਜੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਨਸਾਨ ਬਾਸ਼ਊਰ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਨਾ ਮੈਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤੇ ਤਕਰੀਮ ਕਰੋ ਫਸਜਦ ਅਲ ਮਲਾਇਕਤ ਕੁੱਲੁਹੁਮ ਅਜਮਾਊਨ ਇਲਾ ਇਬਲੀਸ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਮਗਰ ਇਬਲੀਸ ਨੇ ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰੇਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਖਲੀਫਾ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਹੈ ਮਗਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆਦਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅੱਲਾ ਥਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੰਨਦਾ ਜਣੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅੱਲਾ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿਉਂ ਜੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮਾਰੇ ਮੇਰਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮੁਨਕਰ ਤਾਂ ਉਹ ਬੇਈਮਾਨ ਹੈ ਜਣੇ ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਫਖਰੁਜ ਮਿਨਹਾ ਫਇਨਨਾ ਕਰ ਜੀ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਖਲੀਫੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲਾਈਨ ਵੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਆਪ ਸਮਝ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦੇ ਖਲੀਫੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਖਲੀਫੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਸ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅਤੇ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੀ ਆਖਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਪਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਰਲ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਛੋੜਿਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਬਾਹਰ ਹੈ ਭਲਾ ਉਹਨੂੰ ਵੜਨ ਦਿੰਦਾ ਬੋਲੋ ਇਨਾ ਲਈ ਕਲਾਨਤੀ ਕਮਾਲ ਜਮਾਤ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੜੀਆਂ ਜਮਾਤਾਂ ਆਈਆਂ ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਇਹ ਆਦਮ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਇਹ ਨੂਹ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਇਹ ਮੂਸਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਇਹ ਈਸਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਇਹ ਮੇਰੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਮੇਰੇ ਯਾਕੂਬ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਇਹ ਬਨੀ ਇਸਰਾਈਲ ਫਲਾਣੇ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਦੀ ਜਮਾਤ ਆਈ ਏ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਮਾਤ ਏ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਦਾ ਓਲਾ ਜਮਾਤ ਹੈ ਹੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜਮਾਤ ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਨਿਸਬਤ ਆਪ ਦਰਤਾ ਚ ਕੀਤੀ ਏ ਜੂ ਨਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੋਹਰਾ ਅਜ਼ਾਬ ਦੇਵਾਂ ਅਤੇ ਫਤਵਾ ਉਹ ਲਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਮੁਨਕਰ 'ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਜਮਾਤ 1,24,000 ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਏ
ते जदन आखरी नबी आए बद मैं दूई जमात चलाई उहदा नाम सहाबा इकराम दी जमात है। उन्हां दे हत्थे उहो काम दिता जिहड़ा नबियां नूं देंदा रहा, उन्हां नूं उहो मिशन दिता जिहड़ा नबियां नूं देंदा रहा। मगर मैं आख्या तुसां जमात तां मेरी हो, मगर रसूल ते नबी ने, रसूल ते नबी हुण आखरी मुहम्मदुर रसूलल्लाह है। ते हुण मैं इंज करे सां जुजे तुसां इह काम ठीक करेंदे रह गए तां इक काम दे बदले मैं तुहानूं 1,24,000 पैगंबर दी सुन्नत अमल करन दा सवाब दित्ती रखां। जमात मुहम्मदुर रसूलल्लाह समझ आती भाई? वो कई समझ ही आती ने। असल दा गल है भाई तुसां कोई गल समझ ले करो, कुछ मैं समझावां तो कुछ, मगर गल्लां सीधियां सीधियां ही लोगों नूं नहीं समझ, इस वास्ते कोई थोड़ी खोलनी पै वेंदी है गल। आखो सुभान अल्लाह, जिहड़े थके बैठे आखो सुभान अल्लाह। लोग आते मुरदे सुनते, इतने जींदे नहीं सुनते पे। मौलवी की गल पहलू सुनी करो, पिछे अमल किया करो। अण सुनिया ते हाँ हाँ जी सुभान अल्लाह, तू चुके पगड़ी बत्थी बैठा इस वास्ते वाह वाह, ते बल्ले बल्ले। इसे वजह तो पाकिस्तान रोला बनया कर, लोग साड़ी जमात है इस वास्ते ठीक आता पे। मैं चुके थी जमात है इस वास्ते ठीक है। ये कोई नहीं वेखा जो ये जमात मैं चेक तो करा कुरान के मुताबिक है, नहीं सही है कुरान के खिलाफ है। गल उ सच्ची है जी अल्लाह के कुरान के मुताबिक। या अय्युह नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। ए मेरा मुहम्मद रसूलल्लाह, या अय्युह नबी शाहिद बनाया अपनी तौहीद दा, मैं तुहानूं गवाह बनाया अपनी वहदत दा, मैं तुहाडे हथ दे अंदर मिशन दित्ता तौहीद दा। तुसां लोगां नूं तौहीद दा मिशन फैलावणा है, लोगां नूं आखणा है अल्लाह तो इलावा तुहाडा कोई इलाह ते मुश्किल कुशा ते हाजत रवा ते बिगड़ियां बनावण वाला दाता ते मौला ते मलजा ते मावा कोई नहीं। कोई तुहाडे दुखां नूं दूर करण वाला, कोई तुहाडियां तकलीफां नूं रफा करण वाला, कोई तुहाडे उत्ते जनाह परेशानियां नूं हटावण वाला ते लियावण वाला अल्लाह तो इलावा कोई नहीं। ते नाल नाल अल्लाह दे कुरान दी तिलावत भी कीती रखनी है। अल्लाह तो इलावा जिन्ना कोलो तू समझ के मंगदे हो मुहम्मद रसूलल्लाह दा कुरान दा इन तदूहुम ला यस्मउ दुआकुम, अगर तुस उन्हां नूं सद्दी रखो ते तुहाडियां दुआवां ते पुकारां नूं नहीं सुन सकदे। जिहड़े सुन नहीं सकदे भला तुहाडे दुख किवें टाल सकदे ने, जिहड़े सुन नहीं सकदे भला कबूल किवें कर सकदे ने, जिहड़े सुन नहीं सकदे भला तुहाडे मुश्किल कुशा ते हाजत रवा नहीं हो सकदे। जेल्ले तुसां दलाइल नाल मसला बयान करना मेरा मुहम्मद रसूलल्लाह, उस वेले ना मनण वालिया ने इनकार करना है ते मनण वालिया ने तुहाडा इकरार कर लवना है। ते जिहड़े जिहड़े इकरार करेंदे वंजन मुबशरन, उन्हां नूं दुनिया दे विच ही जन्नत दे सर्टिफिकेट वंडेंदा वन्ने। मुबशर नबी दी पहली सिफत शाहिदन, दूई सिफत मुबशरन, नज़ीरन, दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। पंज दियां पंज मने से ते मुमिन बन से। हुण नबी पाक दी पहली सिफत शाहिदन, तौहीद बयान कीती बिल्कुल मने से ते नबी नूं मने से। दूई सिफत जिन्ना जिन्ना तौहीद नूं मन लिया है
नबी पाक ने दुनिया के अंदर ही जन्नत की बशारत दे छोड़ी है। ये दरवाजा खोलन वाले जदन दरवाजा खोले तावन वाले नो मुहम्मद सलामी देवे इफ्ताह लहु व बशरहु ते नाल जन्नत की खुशखबरी सुना देवे आवन वाला अबू बकर सिद्दीक। दूसरी बारी खोलन वाले नो आख्या दरवाजा खुले दावे ते जेड़ा अंदर दाखिल होवे उन्हों जन्नत की खुशखबरी देवे हजरत उमरे फारूक। तीसरी बारी दरवाजा खोलन वाला दरवाजा खोलन लगा फरमाया ठहर वाले मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह नो अपना तहबद ठीक करन दे आवन वाला आवे मुहम्मद की तरफ सलामी देवे इफ्ताह लहु व बशरहु ते नाल जन्नत की खुशखबरी देवे आवन वाला जिनूरैन हजरत उस्मान मैं तो नबी नू मनन वाला नबी दी जबान विचों जिहड़ी भी बशारत निकलनी है मैनू मनना पौना है क्योंकि जे बशारत दा मुनकर होवां ते बशीर दा मुनकर होवां ते नज़ीर दा मुनकर ते जदन मैं बशीर ते नज़ीर दा मुनकर हो गया फिर मेरे ते फतवा ओ लगना जड़ा 1,24,000 पैगंबरां दे मुनकर दुते लगदा है। नबी पाक जिहनू ही बशारत देंदा गया है मैं मनेंदा गया। हज़रत उस्मान नू अल्लाह दे नबी पाक ने 10 वारी बशारा दी है जन्नत दी मैनू मनना पौंदा है क्योंकि मैं कलमा पढ़ोया मुहम्मद रसूलुल्लाह दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारा दी। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह दे नबी पाक कोल आए आखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक नु आखण लगे एक माई पई आँदी है जने जिया कितने आँदी पई है जने हाली गली चली आँदी है उदे हाथ दे अंदर एक बर्तन है गालबन विच सालन लई वदी है मैनू भी कोई नहीं पता मैं नूरियां दा सरदार आ मगर एक भांडे दे अंदर के मैं भी नहीं जानदा मेरा रब जानदा है। इत्थे मुर्दा तो लुवे दा पे होंदा जिब्रील अलैहिस्सलाम क्या कहे मैनू ही अच्छा के करना है वो कौन है जने वो मोमना दी मां खदीजा तुल कुबरा है जड़े वेले लोगा तोड़ा इनकार कीता उस तोड़ी तस्दीक कीती आई जले लोगा तोड़े उतो हाथ चाले आई उस तोनु अपना माल दीता आई जने कही गल करनी है जने जड़े वेले आवे साडे सलामी देवे ते नाल अल्लाह वल्लों बशारत भी दे देवे जो दुनिया दे अंदर भी तैनू सर्टिफिकेट मिल गया जन्नत दा मैनू मनना पौंदा है क्योंकि मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह दा कलमा पढ़े होया है। अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पे फरमा देना ओ 1400 सहाबाए कराम दी जमात जेड़े जनाब की कर दे दरख्त दे तले बह के मैं मुहम्मद दे हत्थां ते हथ रख्या है। अल्लाह करीम पे फरमा देने लकद रज़ी अल्लाहु अनिल मोमिनीना ए 1400 दे 1400 नाल मैनू रब दी कसम है मैं राजी हो गया। रब राजी हो गया तो के मतलब है कि गए बोलो ये मैनू मनने पौंदे 1400 दे 1400 क्योंकि मैं मुहम्मद दा कलमा पढ़े होया है ओ रसूल मुबशर भी है ते मुबशर दी बशारत मैनू जरूर मननी पौंदी है। अल्लाह तां पिया बशारत देंदा है ताकि पता लग वञे जो मेरी जमात इहो जिही अनमोल जमात है जिन्हां नू दुनिया दे अंदर ही मैं आख्या तू भी जंती है तू भी जंती है अबू बकर सिद्दीक भी जंती उमर फारूक भी जंती हजरत उस्मान भी जंती अली हैदर करार भी जंती अब्दुल रहमान बिन औफ भी जंती हजरत सईद भी जंती हजरत जुबैर भी जंती हजरत अबू बैदा जरा भी जंती हजरत साद बिन अबी वकास भी जंती हजरत तला भी जंती तुसा दा सारे दे सारे जंती हो मैनू मनना पौंदा है क्योंकि मैं कलमा पढ़िया ते जै नहीं पढ़िया ओ मन्ने ते भावे ना मन्ने रब नो कोई नहीं मैं चूके कलमा पढ़े हुए इस्लाम दा ते इस्लाम दा कलमा के बोलो कलमा इस्लाम दा केड़ा है जेड़ा पढ़ के इस्लाम में दाखिल होया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर बस तो इतना की है ना ये इस्लाम दा कलमा है। बाकी कहें अपने फिर के दो इस्लाम दा इहो कुछ है चूंकि मैं ये पढ़े होया इस वस्ते जाए ये पढ़े होया उस नबी नू रसूल मने है
तो जे नबी नू रसूल मने उन्हों नबी नू मुबशर भी मनना पमसी। मुबशर का माना खुशखबरी देवन वाला, तो खुशखबरी देवन वाले दिया खुशखबरियाँ ही मननी पमसन ता वन के ईमान मुकम्मल हो सन। अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा खैबर दा मौका है, तवज्जो है, साहबाए कराम लड़दे खलोते, अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी नाल है। ताज फतह नहीं होती पई, जंगी चाला मुख्तलिफ चलते खलोते नहीं होती। अल्लाह दे नबी पाक भी दिफा भी करें देन, हमला भी करें देन, कदे कहनू अमीर मुकर्रर करें देन, कदे कहनू कमांडर इन चीफ मुकर्रर करें देन। अल्लाह दे नबी पाक भी जड़ी जंगी तदबीर होंदी नहीं इख्तियार पै करें देन। इहो जिहा कमाल ता हाई कोई ना जड़ा अजकल दे पीरां कोल होए। जे तोए मैनू एक गान दिती तां मैं फूका मार के तेरी झुग्गी नू अग ला देवणी। इहो जे करामता ले पीर इंडिया दी सरहद ते तां नहीं वहिंदे, इथां ही मुसलमानां नू डराई रखदे ना। इन्हां नू उत्थे गल्लो ना उद्दू होवे मिज़ाइल ते अगू होवण साडे ए मिज़ाइल, मुड़ पता लगे जो कड़े ठीक हैं। लोग सादा लो मखलूक को लाएवानी लाएवानी एक हुने टोणा करेंदा ही नहीं, ते जेड़ा जादू टोणा करेंदा है उन्हें मुहम्मद की शरीयत बेईमान होता है। उदावत इस्लाम नाल तो कोई तल्लुक नहीं। नबी पाक फरमाया लौतियन्नर राइयत रजुलन, मैं कल एक बंदे नु झंडा देवना है मोहब्बत करें, अल्लाह दे रसूल ही मोहब्बत करें। सहाबाए कराम रात इस फिक्र गुजार दिती है जो कौन होए जिंदे नाल रब भी मोहब्बत करें, रब दे रसूल ही करें। ते नाल अगली गल भी नबी पाक ने फरमा दी आई कि यफ्ताहुल्लाहु अला यदी, जले झंडा ओदे हथ चवण अल्लाह झंडा नहीं गिरण देना, बल्कि अल्लाह ने ओदे हत्थां ते फतह नसीब कर देनी। मुस्लिम शरीफ दे अल्फाज ने यफ्ताहुल्लाहु अला यदी, अली दे हत्थां ते भी फतह कह देनी है। अली दा मुश्किल कुशा कौन है बोलो? हजरत अली रजी अल्लाह तआला नूं पता ही कोई नहीं। साहबे कराम फरमाया जी ओ कोई कम बैठे करें दिल, ओ मैदान जंग जावण दे काबिल कोई नहीं, बीमारी ते तकलीफ है। ओ पिछे खैमिया च बैठे मुसलमानां दे हथियारां नूं तेज बैठे करें दिल, ते कुछ होर जड़ी उन्हां दे सिम्मे कम लगो आ। अल्लाह दे नबी पाक फरमाया अली नूं बुला के लियाओ। हजरत अली फरमा अल्लाह दे नबी नूं आखो मेरी अखां दे अंदर बड़ी तकलीफ है, मैं तकलीफ चा बुखार भी मैनू महसूस होंदा है, अखां मेरियां दुख दियां खलोतियां, मैनू इत्थों खैबर दी आबो हवा सही रास नहीं आई। मदीने जो तो मैं ठीक ठाक लगाया, मगर इत्थों दी आबो हवा मेरी अखां नूं रास नहीं आई, मेरियां दुखण लग गईयां। अल्लाह दे नबी पाक फरमाया ओदो अलिया तुसां सदके जो लाया, मैं मुहम्मद रसूलां दा पिया। साहबा कराम बुला के लियांदा, नबी पाक ने अपने लुआब नाल हजरत अली रजी अल्लाह तआला नूं दी अखां दे उत्ते लुआब लाया। ओ लुआब लावण नाल ही हजरत अली फरमांदे ने मैनू इंज लगा जो मैनू तकलीफ कोई ना है। अल्लाह दे नबी पाक ने फरमाया झंडा संभालो ते मैदान खैबर दे अंदर चले वञो। अल्लाह दा नां लै के अल्लाहु अकबर दे नारे मरेंदा अली हैदर करार मैदान जंग दे अंदर चला गया। जेले मुकाबले दे अंदर मरहब आया है, उस अपने जनाब जंगी कमालात दसन लग गया, मेरी माँ मैनू इन दुआवां दित्ती है ते मैं इलाके दा सरदार हाँ, मैं कदे कहनू दुआ सा कोई नहीं लवण दिता। इन इन खला गल्ला करेंदा है ते अली हैदर करार नू यकीन है मुहम्मद दी जबान दे विच कदे गलती नहीं हो सकती। अल्लाह दे नबी पाक ने जो मैनू झंडा दिता है ते नाल ए बशारत भी दे दित्ती है जो अज झंडा अली दे हथ च होना है ते अल्लाह ने फतह सारे मुसलमाना दे लश्कर नू दे देनी है। हजरत अली
सावा कीता है ते फरमाया अन लजी सम्मतनी उम्मिया हैदरा तू मरहबा अपनी जगह ते मेरी मां ने भी मेरा नाम हैदर रखे होया है सानू ही साडी मां शेर करके सदेंदी है ते साडा ए कम है बदर लड़िया है ओद लड़िया है सारे गज़वा खंदक भी मैं लड़ के आया खलोता मगर साडा कम है जेड़ा एक तीर मारे उनू तीरां दा छब्बा साले वापस करें दे लिया है जेड़ा एक इट मारे उनू पत्थर नाल चोट चोट के जवाब दे लिया है दुनिया के मामलात एक तसा माफ कर दे लिया है मगर जदन कोई मुहम्मद दीन उत्ते हमला करन लगे कोई कबर चट साडे सामने आ वे कोई गैरुल्ला नू पुकारन वाला आ वे कोई गैरुल्ला दे नां ते नजरो नियाज़ देवन वाला आ वे अल्लाह ते इलावा अल्लाह दे नबियां ते वलियां नू सद्दन वाला मुशरक बेईमान आ वे वतसोदे टोटे टोटे कर देंदे होने आए इको वार लगा ते मरा फिनार हो गया अल्लाह दा वादा भी सच हो गया फतह रब देवनी है मगर अली दे हत्थां ते देवनी है बशारत नबी पाक दिती सानू मननी पई चुके सा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा कलमा पढ़े होया है अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जैनू ही बशारत दिती है सानू तस्लीम करनी पवनी है अल्लाह दे नबी पाक तक इतला पहुंची है कि हजरत अली हैदर करार नू अबू जहल अपनी धी दा रिश्ता देना चाहता है ते मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दी बेटी जनाब अली हैदर करार दे रिश्ता अज़वाज दे अंदर पहले मुनसलिक हो गई है नबी पाक फरमाया अली नू रोक दियो जो मेरी फातिमा तू ज़ोहरा दुते सौकण पावण दी लोड़ कोई नहीं जिथे मुहम्मद दी थी होवे मुहम्मद दे दुश्मन दी जनाब रब दे दुश्मन दी थी उत्थे नहीं आ सकदी फरमाया जी ओदी तां मंगड़ी भी हो गई है चूंकि अबू जहल दी बेटी कलमा इस्लाम दा पढ़ लिया ते मुसलमान हो चुकी है नबी पाक फरमाया जे इंज गल है तवत मैं मुहम्मद रसूल दी थी नू तलाक दे देवे जदन सौकण पंसी फातिमा तो ज़ोहरा ते उसले फातिमा नू तकलीफ हो सी ते फातिमा नू तकलीफ होई तो मुहम्मद रसूल नू तकलीफ हो सी इस वास्ते जे उदे रिश्ता करना चाहता है वत मेरी धी नू तलाक छ देवे हजरत अली तक गल पहुंची उन्हें फरमाया मैं इो जे रिश्ते रिश्ते ही नहीं समझदा जिहदे नाल मुहम्मद रसूल नू तकलीफ हो नबी दी बेटी अली दे घर सुभान अल्लाह रिश्ता हो चलो मना के वे अली तुनु सुनिए दी किताबें चू ढेर सारे मिल वही से अगर कोई बेईमान यह आता कि मैंने सुनिए दी किताबें चू अहले बैत दे मना के नहीं मिले तो उस लुधे मौलवी नू अखी खोल के किताबा का मुतालिया करना चाहिए जेड़ा रब नू मन्ने रब दे रसूल नू मन्ने रसूल दे खानदान नू मनेदा के नहीं बोलो मने ने आके नहीं बशारा तू जीती है अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया गल की थी एक सहाबा कराम दे अंदर तशवीश दी लहर दौड़ गई है जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया तो रहलत करना चाहते इस हाल के अंदर ही अल्लाह दे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मेरी बेटी फातिमा नू बुला के ले आओ हजरत फातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला ना जड़ वेले नबी पाक को आवणा ते ए हाल कोई होर नहीं हजरत आयशा पईया दसेंदियां जो अल्लाह दे नबी काम आई लई हा खड़े हो वेंदियां इस्तकबाल वास्ते ते वल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकबल आ उन्हां दा बोसा देंदे होंदियां ते वत सलाम करन तो बाद आ देंदियां मेरी धी खैर नाल आवणा होए ते हजरत फातिमा गल दस दिंदियां ते बाद औकात चुप करके घर वापस लगियां वेंदियां हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला गल शुरू जो हो गई हजरत अली दी ते इन्हां नूं भी बशारत कह दित्ती है जिस नबी अली नूं बशारत दित्ती है उस नबी अबू बकर नूं भी बशारत दित्ती है तू जिथे जिथे नबी दी बशारत आवे सारियां नू मनेंदा वंजे अमीर मौवी अबू सुफियान तक किसे दा मुनकर होसे ते नबी दी बशारत दा मुनकर नबी दी बशारत दा मुनकर मुबशर दा मुनकर मुबशर दा मुनकर रसूल दा मुनकर रसूल दा मुनकर रब दा मुनकर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला नो
पानी का मशकी भर के घर आए न। हजरत फातमा नूं आखण लगे, ए फातमा जिने जी मेरे तो सीने च दर्द आंदा पिया है तकलीफ दी वजह तू जनाब इतना वजन जो चा के आया। उन्हें आख्या तेरे जे सीना दर्द पिया करेंदा तो मेरे भी हत्थां दे अंदर तकलीफ है, चक्की चला चला के जिने इन कर बाबे दर लगी वन ते बाबे नूं वन के आखे जो अली हैदर करार मैनू भेजिया है सानू कुछ गुलाम दे दो जिहड़े जंगी कैदी हो गया है। असा कुछ मंडिया के अंदर वे दिशा है कुछ पैसा वही सी ते असा जनाब अपनी जिंदगी बसर बाकी जड़ी रहंदी जिंदगी है चंगे तरीके नाल गुजार दिशा है। एक रिवायत मुताबिक हजरत फातिमा घरों चली है नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को पहुंचने लगी है ता जो हजरत आयशा ने फरमाया तुहाडे बाबे जी होरी घर के अंदर मौजूद कोई नहीं। अच्छा जने बाबे होरी मौजूद कोई नहीं ते बाबे जी होरनू पैगाम दे दिया है जो थोड़ी धी थोड़े नाल मिलन वास्ते आई है। हजरत फातिमा वापस चलिया गई है। हजरत अली ने फरमाया हाँ के गल बनी जड़े जी मुलाकात नहीं हो सकी। इत्थे दाड़ी मोन ते दाड़ी कुतरा पीर दसेंदा बैठा जो मुरीदा दे घर फलानी शाय पक्की पई है ते अली हक दे वली नू पता ही कोई नहीं जो नबी पाक घर च मौजूद हैं के कोई ना। वल फातिमा तो ज़ोरा नू ही नहीं पता लगा जो घर च मौजूद हैं के कोई ना। हजरत आयशा ने फरमाया अल्लाह दे नबी जी तुहाडी लाडली धी आई आई तुहाडा पुछण वास्ते जने जी ओह किधे गई है जने घर वापस चली गई है। आ वापसी पहुंचे हजरत अली हजरत फातिमा हुण सौण दी तैयारी पै करें दे नबी पाक हजरत अली वली चार पाई ते बह गए। अल्लाह दे नबी पाक ने अपने पौ फैला दिते हजरत अली रजी अल्लाह तआला नो दे सीने तक पहुंचे। हजरत अली फरमांदा है मुहम्मद रसूल्ला दे पैरां दी ठंडक अज भी मैं महसूस पै करेना। मुहम्मद रसूल्ला दे पैर जिहड़े वेले मेरे सीने दे उत्ते आए असां गल कीती नबी पाक फरमाया मैं तुहानूं दसेना ए कलमे तुसां पढ़ दे वनिया है तो अल्लाह करीम तुहानूं दुनिया के अंदर कदे लोड़ दी थोड़ ना पाउण दे सी। ते दूई रिवायत दे मुताबिक थोड़ी जी तवज्जो करके भवे मत कह दे तराज दूर हो वे। हजरत अली भी हजरत फातिमा नबी तक पहुंचे न अल्लाह दे नबी पाक नूं फरमावण लगे जी मेरा सीना दुखदा है ते मेरी जड़ी है पई बीवी ते जोजा फातिमा तू जोरा दे हत्थां दे अंदर तकलीफ है। हजरत फातिमा इन करके हथ नबी पाक नूं भी खींदी खलोती है गड्ढे बत्ते उन हाथ दे अंदर बार बार चक्की चलावण तो बाद जे जनाब के चाहते हो जने सानू गुलामां दी लोड़ है असा मंडी च वेच के अपना घर दा कोई गुजर बसर चला ले सी। अल्लाह दे नबी पाक फरमाया गल तुहाडी भी ठीक है कैदी भी मौजूद है ते मैनू देवण दा इख्तियार भी मौजूद है मगर ये जड़े सुफे वाले सत्तर ताले मिला बैठे न इन्हां दे तां पेट उत्ते वट पै गए भुख की वजह तो इन्हां दे तां जिस्म भी दूर मालूम होंदा जो कितने दियां दा खादा कोई नहीं। मेरे कोलो गुलाम मौजूद मगर मैं देंदा नहीं मैं ए वेच के ते इन्हां दे उत्ते खर्चा करे सां। नबी की बेटी नबी के दरबार में पहुंची और नबी ने ये कह दिया कि मैं तुम्हें गुलाम नहीं देता चूंकि अहले सुफा को ज्यादा जरूरत है। समझ आई? नबी ने के फरमाया कि मैं गुलाम अगली गला पे समझ लव्या है नबी की बेटी नबी के दरबार में मुतालबा है गुलाम आदा। नबी पाक फरमाया नहीं मेरी धी जिन्हों जन्नत दे बाग मिल वंजन उन्होंने जन्नत दुनिया की सरजमीन ते बागों की लोड़ कोई नहीं तुस तो जन्नत की औरतों की सरदार हो। इस वास्ते मैं तुहानूं एक गल दसे ना ये कर जल्द नमाज पढ़ी कर उस आखा कर सुभान अल्लाह अलहमदुल्ला अल्लाह अकबर ये 100 वारी गिनती पूरी कर लो अल्लाह तुहानूं कदे भुख न पवण दे सी कहीं लोड़ दी थोड़ दी न पवण दे सी। हजरत अली फरमा दे बाद मैं इन्हां दी इंज पाबंदी की इंज करके पाबंदी की जो मैं मौत तक इन्हां नूं याद रखिया तो मैनू मुहम्मद की बशारत अज भी याद है जिहड़ा ये काम की रखे अल्लाह उहदे घर च तंग दस्ती ते भुख नहीं आवे। हुण अगली गल भी तवज्जो करे अली हैदर करार सुभान अल्लाह केडा मर्तबे ते जनाब इज्जत शान वाला है मगर उन्हां दे घर दे अंदर भी दुख तकलीफ आवे तां कैनू सद मरेंदे।
इहो तैनू आखींदा है मन सारिआं नूं मन मगर इलाह रब नूं मन मुश्किल कुशा रब नूं मन अल्लाह तो इलावा तेरा कोई मुश्किल कुशा ते हाजत रवा कोई नहीं बाकी हजरत अली दे राह ते जे चलना चाहना है नबी पाक दी इक हदीस पे बयान करेंदा अली हैदर करार अल्लाह दे नबी पाक ने मेरा बाजू पकड़िया है ते मैनू बैतुल्ला दे विच लै के गए हाले भी बैतुल्ला दे अंदर बुत मौजूद ने अल्लाह दे नबी पाक फरमाया आप नहीं करना है कह नू पता भी ना लगे अज मैं भी वह कम करना है जेड़ा तुहें तो करना है ते आपा तू ओ कम करना है जेड़ा इब्राहिम अलैहि सलाम ने किया जड़े के करना है जड़े ओ जड़े उत्ते बुत पैन वे सोहने सोहने बैतुल्ला उत्ते तुहें भी त्रोड़ने ते मैं भी त्रोड़ने ताका पता लग वे मुहम्मद नू मन्नण वाला ते अली नू मन्नण वाला बुत तराश नहीं होता बल्कि बुत शिकन होता है वह कबरां दा पुजारी नहीं होता बल्कि रब दा पुजारी होता है वह घोड़ियां दे अगू हथ फैलावण वाला नहीं होता बल्कि घोड़ियां दे रब दे अगे हथ फैलावण वाला होता है हजरत अली फरमांदे मैं अपनी कमर झुकाईए अल्लाह दे नबी पाक ने अपना पाऊ रखिया मेरी कमर उत्ते अल्लाह दे नबी पाक नू पता लग गया जो मेरे अंदर कमजोरी मौजूद है नबी पाक ने महसूस किया जो मेरा वजन उत्ते आ गया ते मैं तकीदा ही हड्डी ना त्रुट वे अल्लाह दे नबी पाक फरमाया अली तू खड़ो वे मैं अपनी कमर झुका लेना तू इंज कर मेरे उत्ते पैर रख के तू खड़ो वे हजरत अली फरमांदे नबी दे हुक्म दे मुताबिक मैं मुहम्मद रसूल दी कमर उत्ते सवार होया मैं बन के इन बुत नू हथ पाया ते इंज करके भुका के सटिया है वो इंज त्रुट गया है जिवें कोई शीशे दा बर्तन त्रुट होइंदा है अल्लाह दे नबी पाक ने मैनू आख्या त्रिखे त्रिखे होके चले वैने आए मता मुशरकीन वेख लवण ते कोई तेरे उत्ते जुल्म करन मैं अपने जुल्म तो बर्दाश्त कर लैना मगर अपने यारां दे उत्ते जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंदा ए अली हैदर करार एक बंदे नू भिजेंदा पिया है फरमाया हजरत अली ने मैं तैनू उस कम वास्ते भिजेंदा पिया जेहड़े कम वास्ते मुहम्मद रसूलुल्लाह ने मैनू भेजिया है बड़ा उत त्रकड़ो उस आखे जी दसो दसो किया काम है हजरत अली फरमाया अल्लाह दे नबी पाक दा पैगाम सुन ले तुसों भी सारे सुन लो अल्लाह दे नबी पाक फरमाया जिथे कबर वेखे एक बालश तो उच्चा उसनू बराबर कर देवे काई पक्की कबर दुनिया ते न रहण देवे कबर नू बराबर करेंदा वे रब दे घर उच्चे होने चाहिए कबर उच्चा नहीं होना चाहिए अली हैदर करार दा मिशन तय जो कबर एक गिठ तूता नहीं होनी चाहिए अली दवी माने ते अली दे रसूल मुहम्मद रसूलुल्लाह दवी माने नबी पाक फरमाया हजरत फातिमा नू ए मेरी थी एक कन्न च गल की चुप करके हजरत फातिमा तू जोरा रोन लग गई ने फिर दूसरे कन्न च गल की नबी पाक ने हजरत फातिमा तू जोरा मुस्कुरावन लग गई है ते ए गल बुखारी शरीफ दे विच लिखी हुई है मुहम्मद रसूलुल्लाह दी हदीस बाद वेले पुछया गया साहब कराम कोलो ए फातिमा तू जोरा तू एक गल ते रोवन लग गई है ते दूई गल ते मुस्कुरावन लग गई है फरमावन लगियां मैनू मुहम्मद रसूलुल्लाह ने सज्जे कन्ने दसियाई मेरी धी मेरी तैयारी हो गई है मैं दुनिया के अंदर मजीद नहीं रहना चाहता अल्लाह का पैगाम आ गया मौत वाला ते जाम ही हो जी है जड़ा हर नबी नू ही पीवना पंदा है ते हर वली नू ही पीवना पंदा है मेरी धी वल जड़े वेले गल मुहम्मद रसूलुल्लाह दी थी सुनिए सारो कतार रोवन लग गई है जो ये मौलवियों की गलन जो पर्दा वटा वेंदे ने ये मौलवियों की गलन जो अंदरों जींदे रह वेंदे ने वाकई जे उत्ते मौत दा कानून आ वेंदा है मौत जिस्म दे विचों जान नू कढ लैंदी है मेरा बाबा दुनिया कोल जावना चाहुंदा है रोवन लग गई है ते दुवे कन्न चल्लै ते नबी पाक फरमाया खानदान विचों पहली मुलाकात तेरी मेरे नाल सी ते नबी पाक कित्थे सिंदा बोलो छे महीने तो बाद हजरत फातिमा तुज़्ज़ोहरा अल मारूफ कब्रिस्तान अल बकी यानी जन्नत अल बकी जिसनों आख्या वहींदा है हजरत फातिमा तुज़्ज़ोहरा की कबर उठे बनी ते नबी पाक की कबर अथर बनी हजरत आयशा दे हुजरे विच अज ही मौजूद है कहनु मेरी गल ते तबार ना आवे तो सऊदी अरब लगा वजे मुलाकात कित्थे हुई
बोलो बोलो। मैं कहें दे आखण ते अकीदा बना लेना कि हज़रत फातिमा उत्थे जिंदा है ते नबी पाक अपने हज़रत आयशा दे हुजरा विच जिंदा है। ये तो मेरा ईमान है कि नबी पाक दा जिस्म अज ही उन्ने महफूज है जिवें पहले दिन रखा गया है, बल्कि मैं ना इतना महफूज है, इतना जबरील का जिस्म महफूज नहीं जितना नबी का जिस्म महफूज। मगर जिंदगी कित्थे, बोलो, उत्थे ते उत्थे मुलाकात हो चुकी है हज़रत फातिमा दी मुहम्मद रसूलुल्लाह नाल, चूंकि मुहम्मद रसूलुल्लाह भी जन्नत च ते हज़रत फातिमा भी, ते तैनू ते मैनू मनना पवसी चूंकि तू ते मैं कलमा पढ़े हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जिस जिसनू नबी पाक ने बशारत दी है वो बशारत मननी पवसी तैनू ते मैनू, जे न मने सी ते वत कलमा पढ़न दा ते गीत गावण दा फायदा। वल्हम्दुलिल्लाह।